बोरति ज्ञान बिराग करारी, बचन ससोक मिलत नद नारी। सोच उसास समीर तरंगा, धीरज तट तरुबर कर भंगा। अर्थात यह करुणा की नदी इतनी बढ़ी हुई है कि ज्ञान वैराग्य रूपी किनारों को डुबाती जाती है। शोक भरे वचन नद और नाले हैं जो इस नदी में मिलते हैं, और सोच की लंबी सांसें ही वायु के झकोरों से उठने वाली तरंगे हैं जो धैर्य रूपी किनारे के उत्तम वृक्षों को तोड़ रही हैं। विषम विषाद तुराभति धारा, भय भ्रम भंवर अबर्त अपारा। केवट बुध विद्या बड़ी नावा, सकहीं न खेई एक नहीं आवा। अर्थात भयानक विषाद ही उस नदी की तेज धारा है, भय और भ्रम ही उसके असंख्य भंवर और चक्र हैं। विद्वान मल्लाह हैं, विद्या की बड़ी नाव है, परंतु वे उसे खे नहीं सकते, यानी उस विद्या का उपयोग नहीं कर सकते। किसी को उसकी अटकल ही नहीं आती है। बनचर कोल की रात बिचारे, थके बिलो की पथिक ही हारे। आश्रम उदधि मिली जब जाई, मनहु उठेउ अम्बुधि अकुलाई। अर्थात वन में विचरने वाले बेचारे कोल किरात ही यात्री हैं जो उस नदी को देखकर हृदय में हार कर थक गए हैं। यह करुणा नदी जब आश्रम समुद्र में जाकर मिली तो मानो वह समुद्र अकुला उठा, यानी खौल उठा। शोक बिकल दो राज समाजा, रहा न ज्ञानु न धीरजु लाजा। भूप रूप गुणशील सराही, रोवहीं शोक सिंधु अवगाही। अर्थात दोनों राज समाज शोक से व्याकुल हो गए। किसी को ना ज्ञान रहा, ना धीरज और ना लाज ही रही। राजा दशरथ जी के रूप, गुण और शील की सराहना करते हुए सब रो रहे हैं और शोक समुद्र में डुबकी लगा रहे हैं। अब गाही शोक समुद्र सोचहि, नारी नर व्याकुल महा। दै दोष सकल सरोष बोलहि, बाम विधि कीन्हो कहा। सुर सिद्ध तापस जोगी जन मुनि, देखी दशा विदेह की। तुलसी न समरथु को, जो तरि सकै सरित स्नेह की। अर्थात शोक समुद्र में डुबकी लगाते हुए सभी स्त्री पुरुष महान व्याकुल होकर सोच कर रहे हैं। वे सब विधाता को दोष देते हुए क्रोध युक्त होकर कह रहे हैं कि प्रतिकूल विधाता ने यह क्या किया। तुलसीदास जी कहते हैं कि देवता, सिद्ध, तपस्वी, योगी और मुनिगणों में कोई भी समर्थ नहीं है जो उस समय विदेह यानी जनक राज की दशा देखकर प्रेम की नदी को पार कर सके, यानी प्रेम में मग्न हुए बिना रह सके। कि अमित उपदेश, जहाँ तहाँ लोगन मुनि बरन। धीरजु धरि नरेश, कहिउ वशिष्ठ विदेह सन। अर्थात जहां तहां श्रेष्ठ मुनियों ने लोगों को अपरिमित उपदेश दिए और वशिष्ठ जी ने विदेह यानी जनक जी से कहा, हे राजन, आप धैर्य धारण कीजिए। बोलो सियावर रामचंद्र जी की जय।